अस्सलाम वालेकुम भाई। तो हमारे पास एक कैपेसिटर है। तो ये कंट्रोलर में इसमें है 680 वेव 80 वोल्ट कैपेसिटर है। तो ये अभी क्या है, ये सब खराब है, मैंने फटा हुआ है। तो ये खराब है, इसको मल्टीमीटर से कैसे चेक करते हैं आप लोगों को दिखाते हैं। हमने एक 680 वेव 80 वोल्ट कैपेसिटर ले लिया, तो इसको चेक करते हैं मल्टीमीटर। तो हमने इसको कैपेसिटर रेंज में मल्टीमीटर को सेट कर दिया, तो दिखाते हैं। तो फिर ये 680 है, 80 वोल्ट दिखा रहा है। तो ये इसमें दिखा रहा है 725 MFD। तो ये ज्यादा दिखा रहा है, ये खराब होने से दिखा रहा है। तो हम एक अच्छा लगा के दिखाते हैं, ये अच्छा वाला है। ये 470 ये 80 वोल्ट का है, तो इसको दिखाते हैं। तो फिर तो ये 470 ये 80 वोल्ट का है। तो इसमें दिखा रहा है 463 ये। तो ये सही है, और इसमें खराब है। तो ये अभी क्या है ना, फटा हुआ है, ये खराब है। लेकिन इसमें ऐसा भी रहेगा, उसमें भी खराब होता है, तो इससे पहचानता है। तो ये मल्टीमीटर से चेक करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू।